friends, my name is Princi prajapati from class first. आज अपन साउंड ऑफ अल्फाबेट करने वाले हैं। फर्स्ट ए का साउंड होता है ए, बी का साउंड होता है ब, सी का साउंड होता है क और स, टी का साउंड होता है ड, ई का साउंड होता है ए, एफ का साउंड होता है फ, जी का साउंड होता है ग ज, एच का साउंड होता है ह, आई का साउंड होता है ई, जे का साउंड होता है ज, के का साउंड होता है क, एल का साउंड होता है ल, एम का साउंड होता है म, एन का साउंड होता है न, ओ का साउंड होता है ओ, पी का साउंड होता है प, क्यू का साउंड होता है क्व, आर का साउंड होता है र, एस का साउंड होता है स, टी का साउंड होता है, यू का साउंड होता है अ, वी का साउंड होता है व, डब्ल्यू का साउंड होता है व, एक्स का साउंड होता है, वाई का साउंड होता है य, जेड का साउंड होता है ज। थैंक यू फॉर वॉचिंग, लाइक शेयर सब्सक्राइब।